ये फ्रिज को कल्हे से बंद करवा के रखे हैं। फ्रिज में आइस का पत्थर नहीं बोल्ट जम जाता है। कल तो टूटते टूटते बच गया, इतना बर्फ जम गया। अभी भी आप देख ही सकते हैं कल्हे से ये फ्रिज बंद है, तैयो आइस का टुकड़ा अभी भी नजर आ रहा है। हमको इसमें बहुत बड़ा तामझाम नहीं करना है, बस ये थर्मोस्टेट चेंज करना है, इसी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा है। फ्रीजर के आगे का ये कवर खोले जिसमें थर्मोस्टेट फिट रहता है, फिर ये इनके कवर से पुराने वाले खराब थर्मोस्टेट को बाहर निकाल लिए। ये एलजी का फ्रिज है तो एलजी का ही थर्मोस्टेट लगेगा। नया वाला सील पैक है, अभी पन्नी फाड़ के नए वाले थर्मोस्टेट को बाहर निकाले, फिर इनको कवर में वहीं पर फिट किए जहाँ से पुराना वाला खराब निकाले थे। कवर को फ्रीजर में फिट करने के बाद ये थर्मोस्टेट के पूंछ को फ्रीजर में सेट करना जरूरी है, काहे कि ये पूंछ को फ्रीजर में सटाए बिना थर्मोस्टेट बेकार है। फ्रीजर में यहाँ पर लॉक है, इसी में पूंछ को डाल के दाब दिए, ऐसे ही ये रहता है, एकदम परफेक्ट तरीके से सेट हुआ है।